As someone with oily scalp and dry ends, I already know this is a toxic relationship and finding the right shampoo, that's a whole different headache. So मैंने लॉरियल पेरिस का क्लैरिफाइंग शैम्पू और कंडीशनर का कॉम्बो ट्राई किया। शैम्पू ने क्या किया, स्कैल्प को इतना क्लीन किया जिससे पास्ट की मिस्टेक्स भी धुल जाए, बट साथ में मेरे बालों की सारी मॉइस्चर भी ले गया। हेयर लिटरली फेल्ट लाइक मेरी क्या गलती थी। कंडीशनर केम इन लाइक अ ग्रीन फ्लैग फॉर माई कर्ली हेयर, स्मूथ, डिटैंगल्ड, मैनेजेबल, मतलब डैमेज कंट्रोल फुल ऑन, एंड इट्स अ 7.5।